Dr. Spotopel Health and Healing। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए लाई हूँ एक हर्बल टी जो हमारे शरीर के लिए, हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल और फ़ायदेमंद तो है ही, इसके साथ ही खाने में बहुत ही टेस्टी और एक सुंदर सी अरोमा है। तो चलिए देखते हैं इस चाय की क्या क्या फ़ायदे हैं और ये चाय को कैसे बनाते हैं और हम इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे और उसका बेनिफिट्स। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। फ्रेंड्स, ये चाय खाने से हमारी इम्यून सिस्टम बूस्ट होता है, हमारी कोई रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो वो भी ठीक हो सकता है और इसके साथ ही हमारी वेट लॉस पे भी काम करता है। और सबसे ज़रूरी, कोई वायरल इन्फेक्शन यानी कि कोई कफ, कोल्ड फ्लू, ये सब से हम खुद को प्रोटेक्ट कर सकता है ये चाय खा के। तो चलिए देखते हैं। फ्रेंड्स, ये चाय को बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ सिंपल सी इंग्रेडिएंट्स जो कि ना हमारी किचन में इजीली भी अवेलेबल है। हमें चाहिए लौंग, अदरक, दालचीनी, तेजपत्ते और काला मिर्च और थोड़ी सी चाय की पत्ती। अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स की हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं। पहले जानते हैं लौंग यानी कि क्लोव्स के बारे में। लौंग यानी कि क्लोव्स हमारी ठंड, सर्दी, ज़ुकाम, ठंड लग गई हो, काशी हो रहा हो, सूखा खांसी है और कोल्ड कफ के लिए बहुत ही अच्छा है। इसके साथ ही हमारी रेस्पिरेटरी हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा है, हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है और हमारी दांत में अगर पेन हो रहा हो तो टूथेक के लिए बहुत ही अच्छा है। अब जो डायबिटीज़ के पेशेंट है उसके लिए लौंग इंसुलिन प्रोडक्शन को प्रमोट करके हमारे ब्लड शुगर लेवल को लो करता है। इसके लिए डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए भी लौंग बहुत ही बेनिफिशियल है। अलावा भी लौंग में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज रहता है। बात करते हैं जिंजर यानी कि अदरक के बारे में। जिंजर में जिंजरॉल रहता है जिसमें कि ना पावरफुल एक मेडिसिनल प्रॉपर्टीज है और जिंजर एक एंटीऑक्सीडेंट की भी प्रॉपर्टीज रहता है। इसके साथ ही हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अदरक एक बहुत ही अच्छा है। हमारे नौसिया यानी कि बदहज़मी हो, मॉर्निंग सीकनेस हो, कोई भी खाना ठीक से नहीं हज़म हो रहा हो, इनडाइजेशन हो रहा हो उसके और पेट में दर्द हो रहा हो, उसके लिए जिंजर बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके साथ ही जिंजर हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। इसमें एंटीवायरल प्रॉपर्टीज है जिसकी वजह से कोल्ड फ्लू हो, कोई वायरल इन्फेक्शन हो, उससे हमारी शरीर को प्रोटेक्ट करता है। अदरक में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज भी रहता है जिसकी वजह से हमारी कोई आर्थराइटिस के पेन हो या मसल पेन हो, ऑस्टियोआर्थराइटिस की पेन हो, उसके लिए भी अदरक बहुत ही अच्छा काम करते हैं। इसके साथ ही फीमेल में मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स के लिए भी अदरक एक बहुत ही फ़ायदेमंद है। दालचीनी भी एक पावरफुल मेडिसिनल प्रॉपर्टी से समृद्ध है, हमारे शरीर को वायरल और फंगल इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करता है, हमारे ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करता है, अगर हार्ट डिजीज होने की चांस हो तो उसे कम करता है और इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी भी प्रॉपर्टीज रहता है। इसके साथ ही हमारी सर्दी, खांसी, जुकाम इसमें भी बहुत अच्छा काम करते हैं। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं ब्लैक पेपर यानी कि काला मरीच के बारे में। ब्लैक पेपर को हम किंग ऑफ स्पाइसेस कहता है। काला मरीच हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए एक बहुत ही अच्छा है। काला मरीच से हमारी जो अस्थमा की अटैक होता है उस अस्थमा की अटैक की फ्रिक्वेंसी को कम करते हैं। हमारी सूखा खांसी हो या होपिंग कफ के लिए भी बहुत ही अच्छा है। इसके साथ ही इसके एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज की वजह से हमारे आर्थराइटिस की पेन को भी कम करता है। इसके साथ ही हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी बहुत ही अच्छा है, हमारी खाना में को पचन शक्ति को बढ़ाता है, हमारी खाने को डाइजेस्ट होने में हेल्प करता है। तेजपत्ता यानी कि बे लीव्स। तेज पत्ते हमारे कोल्ड फ्लू हो, कोई वायरल इन्फेक्शन हो, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन यानी कि चेस्ट इन्फेक्शन, सर्दी, खांसी, एस्मा, रेस्पिरेटरी
प्रॉब्लम, फीवर, इन सब के लिए बहुत ही अच्छा है। इसके साथ ही ये हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम यानी कि बदहज़मी हो, गैस हो, इसके लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है। हमारी ब्लड को, शुगर को भी कंट्रोल करता है। हमारी इंसुलिन सिक्रेशन को स्टिमुलेट करके हमारी ब्लड शुगर लेवल को रेगुलेट करता है और इसकी एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ की वजह से हमारी आर्थराइटिस की पेन को, कोई इन्फ्लामेशन, कोई कुछ भी इन्फ्लामेशन को कम करता है। इस चाय को हम कैसे बनाएंगे, मैं 1 कप की मेजरमेंट से ही आपको बता रहा हूँ। इसके लिए हमें चाहिए 3 काला मिर्च, 1 छोटे अदरक की पीस। हमें पहले इस अदरक और काला मिर्च के थोड़ा सा पीस लेना होगा। इसके बाद ओवन में हम जिसमें चाय बनाएंगे उसमें 1 कप पानी, 1 तेजपत्ते, 3 लौंग और 1 छोटे से दालचीनी का टुकड़ा देकर हम अच्छे से बॉईल करेंगे। इसके बाद वो अदरक और काला मिर्च का पेस्ट हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद थोड़े से चाय पत्ती में देकर वो बॉईल करके हमारी चाय रेडी है। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा शहद और शक्कर मिला के भी खा सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करूँगी कि डायबिटीज़ का पेशेंट इसमें चीनी ना मिलाए। तो फ्रेंड्स, हमारी हर्बल टी रेडी है। तो फ्रेंड्स, कोविड-19 के इस समय पे हमें चाहिए अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखें और इस वायरस को हमें अफेक्ट करने से रोके। तो फ्रेंड्स, आप ये चाय बनाइए और अपने इम्यूनिटी को नेचुरली से स्ट्रॉन्ग करिए। तो फ्रेंड्स, अब सभी ये चाय बनाकर ज़रूर खाइए, आपको ज़रूर ये पसंद आएगा और आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आपकी फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव भी अच्छे रहे, हेल्दी रहे, तो उसके साथ भी ये हमारी वीडियो शेयर कीजिए और हमारी ये हेल्दी टिप्स उन सब से पहुंचा दीजिए। तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए हेल्दी रहिए, हेल्दी खाइए। बाय फ्रेंड्स।